लड़का गोलू मोलू होगा तो भी चलेगा, लेकिन स्वभाव अच्छा होना चाहिए। स्वभाव अच्छा होना चाहिए। कपिल सर, जैसा मैडम ने कहा कि नेचर इम्पोर्टेंट है और बॉडी इम्पोर्टेंट नहीं है, ये सब शो के लिए ही है। इसके बाहर जाके सब चेंज हो जाएगा। ओ गुरु, मुझे तो तुम बड़ा जला हुआ आशिक लग रहा है। दिल की बात कह दी सब आपने। मैडम को पूछिए ना, उनको चलेगा क्या गोलू मोलू? इसलिए भी कुछ कहना चाहता लेकिन वो मुझे अभी सूट नहीं लग रहा, इतना भी गोलू मोलू नहीं कहा था मैंने। सर, शो के बाहर कहा था, शो के अंदर ही चेंज हो गया। देख लो भाई, हम लड़के हैं ना, हमारे साथ ऐसा ही होता है।